भोला जी, आप बार बार ऐसी बातें मत कीजिए। आप जानते हैं ना कि हम बद्री जी की विधवा हैं। बद्री जी आपके कल थे, हम आपके आज और आने वाला कल हो सकते हैं। हम आपके सामने हाथ जोड़ते हैं, इस दोस्ती के रिश्ते को कोई और नाम मत दीजिए। बस आज नहीं सुनेंगे हम आपकी। अरे प्यार करते हैं हम आपसे। मेरी माँ की आखिरी निशानी अपनी बहू की उंगली में देखना चाहते थे। भोला जी ये गलत है। सिर्फ एक बार की इजाजत मांग रहे हैं। 35 की उम्र हो गई और बिल्कुल कोरा कागज है। प्लीज पायल जी एक पप्पी लेने दीजिए प्लीज। भोला जी जिद मत कीजिए। जिद क्या कर रहे हैं, रिक्वेस्ट ही तो है छोटी भोला सी। जी ये गलत है। ऑटोमेटिक गद्दे भी गिर गए। भगवान भी यही चाहते हैं, भगवान को नाम मत करो। अच्छा हम आपको देख देख के काम चला लेंगे।